हेलो दोस्तों, आज आप लोगों को बताएंगे एक छोटी सी कहानी जहाँ पे एक मुस्लिम घर की कहानी है। और इन कहानी में आप समझ जाएंगे कि मुस्लिम संप्रदाय में उनका नमाज पढ़ना और उनका धर्म का पालन करना कितना ज़रूरी होता है। सो इस कहानी को आप पूरा सुन लीजिए। 1920 में ऐसी एक घटना घटा था जहाँ पे उनका लड़की और बाप बहुत ही अमीर था। लड़की बापों का पैसा लेके बहुत ही धूम मचाता था। और उन ज़माना में भी ये ब्रिटिश में एक छोटी सी कहानी का साथ डिपेंड करता है। जैसे वो लड़की बाप का पैसा लेके गाड़ी में ऐश करता था, कहीं पे भी जाता था, छोटी छोटी ड्रेस पहनता था और उसके बाद वो अपनी खर्चा के लिए बहुत ही ज़्यादा पापा से पैसा लेता था। लेकिन उनका पापा का कहना था कि वो लड़की उसको कैसे भी उसको दुख ना पहुंचाए, और इसके लिए उसका पापा कभी भी कुछ खेलने के लिए मना नहीं करता था। और ऐसे ऐसे करते करते वो लड़की एक दिन गाड़ी एक्सीडेंट में मर गया। और उसके बाद उनके पापा का बहुत ही बड़ा दुख हुआ था कि उसका लड़की का इतना हमेशा खुश रखने के लिए इतना कुछ करता था, लेकिन ये छोटी सी एक्सीडेंट में उसको जान ले लिया। और उसके पापा कभी भी उसको डांटता नहीं था और कभी भी उसको दुख नहीं पहुंचाता उन लड़की का। फिर उसके बाद वो उसका बाप का बहुत ही बुरा हाल हो गया था। उनका पैसा बहुत ही ज़्यादा था लेकिन मन में कभी सुख नहीं था। एक दिन जब सोते सोते उनका सपना आया। सपना में देखा एक कब्रिस्तान में वो आया, और उसके बाद वहाँ उस कब्रिस्तान में उसका लड़की सामने वहाँ पे पड़ा हुआ है। और वो देख के बोला, बेटी तू कैसा है? और उसकी बेटी ने बोला, मैं बहुत बुरा हाल में हूँ। मैं कब्रिस्तान में बहुत ही डर लगता है, कभी भी फरिश्ता लोग आता है और मेरे को बहुत ही सताता है। मेरी उंगली का ये नाखून लेके चला गया, कभी भी आके हड्डी तोड़ देता है और कभी भी मेरे सर का बाल खींच खींच के तोड़ लेता है। और मुझे डांटा जाता है कि मैं बहुत ही घटिया लड़की हूँ। मैं कभी ठीक से खाया पिया नहीं करता था, जहाँ मर्जी चला जाता था और छोटी छोटी ड्रेस पहनता था। और उसके बाद मैं जब नेल पॉलिश जितना लगाता हूँ उस उंगली का भी नाखून लेके चला गया, बहुत ही सताता है। ये सब देख के उनका पापा का बहुत ही धीमी बन गया और बहुत ही रोने लगा। उसके बाद उनका पापा ने बोला, तू बहुत ही अच्छा लड़की थी मेरी, लेकिन मैं तेरे को कभी डांटता नहीं था क्योंकि तुझे दुख नहीं पहुंचाता था। उसके बाद उसका बेटी और पापा का एक अच्छी और एक बुरी रात भी गया था, जहाँ पे उन रातों में पापा ने उन लड़की का ऊपर इतना कुछ देखा। उसके बाद उस पापा का मन किया कि मैं बेटी के पास चला जाऊं। फिर उसके बाद उस रात उस सपना को तोड़ा। मतलब सुबह जब उठा तो देखा कि वो एक सपना देखा था जहाँ पे उन लड़की का बात बताया था। और उसके बाद उसके पापा भी बहुत दुख पहुंचा था। और उसके बाद उनका कहना था कि ये शायद मेरा लड़की कभी भी अच्छा चीज़ नहीं पढ़ता था, मतलब कि नमाज नहीं पढ़ता था, धार्मिक कुछ पालन नहीं करता था, उसके वजह से ये सब हुआ। और उसके बाद उसके पापा ने भी सुसाइड कर लिया था। और उसके बाद बेटी और पापा एक साथ में वहाँ पे उस कब्रिस्तान में रहता।